आज मैं आपको छींक के शुभ और अशुभ फल बताने जा रहा हूँ। आओ शुरू करते हैं। आज के समय में भी कई लोग हैं जो छींक को अशुभ मानते हैं। ज्योतिष के अनुसार छींक शुभ और अशुभ भी होती है। जब छींक से अपशकुन हो उस समय ओम राम रामेति शांति शांति का जप कर लेना चाहिए या किसी मंदिर में प्रसाद चढ़ाकर बांट दें। ऐसा करने से छींक का दुष्प्रभाव खत्म हो जाता है। आइए जाने छींक का आना कब शुभ होता है। इससे पहले आपसे निवेदन है कि मेरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अन्यथा डिसलाइक जरूर से जरूर करें और दूसरों को भी इसको शेयर करें। आइए शुरू करते हैं। इस वक्त आए छींक तो मिलेगी सफलता। घर से बाहर निकलते समय यदि सामने की छींक हो तो किसी से लड़ाई करवाती है। ऐसे छींक को मृत्यु कारक और कार्य विनाशक भी कहा गया है। बाएं छींक होने पर धन लाभ होता है। दाएं छींक सुख देने वाली होती है। पीठ पीछे की छींक कुशलता और सुख देती है। ऊपर की ओर छींक शुभ फल और नीचे की ओर की छींक भय देने वाली होती है। बाएं ओर की पीठ पीछे छींक हो तो यात्रा करनी चाहिए। व्यापार आरंभ करने से पहले छींक आना व्यापार में सफलता का सूचक है। शकुन शास्त्र के अनुसार भोजन करने से पहले छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। कार्य पर जाते समय यदि कोई पीछे से छींक दे तो काम अवश्य पूर्ण होता है। नए वस्त्र पहनते समय कोई छींक दे तो यह दुगनी खुशी मिलने का संकेत है। इसका अर्थ होता है कि शीघ्र ही नए वस्त्र मिलने वाले हैं। दुर्घटनावश अशुभ प्राकृतिक संकेत को देखते समय छींक आ जाए तो इससे सभी अशुभ असर दूर हो जाते हैं। शुभ कार्य करते समय छींक देने पर काम के पूरा होने में बाधा रहती है। यदि उस समय दो छींक आ जाए तो कार्य अच्छे से होता है। यदि कोई मरीज दवा ले रहा हो और छींक आ जाए तो वह शीघ्र ही ठीक हो जाता है। भोजन करने से उपरांत छींकना शीघ्र स्वादिष्ट भोजन मिलने का संकेत है।